एक बार की बात है, बीस्ट सिटी नाम के शहर में इंसान जैसे दिखने वाले अजीब लेकिन ताकतवर जानवर रहते थे। गैंडा रॉक्स दीवार तोड़ देता था एक ठोकर में। गरुड़ स्कायरा इतनी ऊंचाई से उड़ती कि बादल भी नीचे दिखते, और सांप वेनम अपनी बिजली जैसी जीभ से मशीनें बंद कर देता था। एक दिन एलियन रोबोटों ने शहर पर हमला किया। तीनों ने अपनी ताकत मिलाई। रॉक्स ने दीवारें तोड़ी, स्कायरा ने आसमान से वार किया, वेनम ने सिस्टम शॉर्ट कर दिया। नतीजा, एलियन भाग गए और सब बोले, बीस्ट सिटी वालों से टकराना मतलब अपनी हार पक्की। सब ने बोला लाइक और सब्सक्राइब कर दो।